हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो ये ब्लॉग में आज हम करने वाले 2 किलोमीटर से हमारे पैशन प्लस का साउंड चेक। तो आप देख ही सकते हैं हमारा पैशन प्लस ओल्ड मॉडल। तो मेरे साथ है अपना गुफरान भाई। शहर से तो एकदम दूर आ गए, ये देखो गांव का एरिया है पूरा। तो अभी हम चेक करते हैं इसकी साउंड। तो गुफरान जा, चले जा। तो गाइस, पहले तो आपको मैं सॉरी बोलना चाहता हूँ क्योंकि 1-2 महीने से मेरे ब्लॉग्स नहीं आ रहे और मेरे मोबाइल का कुछ इशू हो गया था, इसलिए कुछ मेरे ब्लॉग्स नहीं आ रहे थे। अभी साउंड चेक करते हैं। तो गाइस, आपने अभी सुनी होगी मेरी बाइक की साउंड। तो अभी हम जा रहे हैं थोड़ा बाइक की थोड़ा आपको अच्छी तरह साउंड चेक कराते हैं। और अभी इसको अभी भी स्टार्ट करके आपको साउंड चेक कर रहे हो स्टार्ट। और गाइस, आप जल्दी जल्दी लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे मस्त मस्त व्लॉग आते ही रहेंगे और आप लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। तो गाइस, अभी आपने सुना ही होगा मेरी बाइक की साउंड। तो पहले मैं इतनी अच्छी तरह साउंड नहीं सुनाता था और ये वाले व्लॉग में बहुत अच्छा साउंड आया है ये बाइक का। तो आप जल्दी जल्दी लाइक करो और सब्सक्राइब करो। तो ये देखो कितना ही गर्म हो गया है यार, वीडियो में इतना समझ नहीं आ रहा। रियल में बहुत ज़्यादा इंजन गर्म हो गया है। तो आपको दिखाता हूँ मैं, ये देखो गाइस। अभी ये देखो कितनी जल्दी पिघलेगा। चिपकने से पहले ही मैं हटा दे रहा हूँ। बहुत ज़्यादा ही गर्म हो गया है गाइस, ये इसका इंजन बहुत ज़्यादा गर्म हो गया है। तो अभी ये वाले ब्लॉग को हम यहाँ ही एंड करते हैं। आप जल्दी जल्दी लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, ऐसे मस्त मस्त ब्लॉग्स आते रहेंगे।